भी गल थोड़ी जी कर लें। दरबार साहब ने जिहड़ी वेख्या सब ने इलेक्शन आ रही है अगे ते कदी जज्बाती होके ना सोचो। बोतल वेख ली, बोतल मिल गई ते पांच साल वास्ते मुड़ के नरक भोगदे है। एक बारी हजार रुपया मिल गया, 2000 मिल गया, इहदे पिछे वोट पाती, पैसा ले लिया, MLA बनाता। मैं तुहानू दस्या सी कि बीबियां कहिंदियां सानू सूट मिल जावे, MLA नू कहिंदियां सानू की देंगा, उन्हें सूट दे दिते। ते कईआं बीबियां ने आख्या बंदियां नू शराब दीआं बोतलां दिंदे हो तुसीं ते सानू कोक दीआं बोतलां ही दे दिओ। ते कहिंदे बंदियां नू दित्ते शराब दीआं बोतलां, बीबियां नू कोक दित्ता ते कोक भी तीन तीन घरां नू इक बोतल दे दित्ती, वड्डी कोक दी बोतल। कहिंदे इन्ने नाल ही खुश हो गईआं। मैं क्या सूट कित्थों लिआंदे? जानकार सी, जाणदा ते अपनी हड्ड बीती सुनावे। कहिंदे दिल्ली तो मिल जांदे ऐ 80-80 रुपईआं दे मिल गए। कहिंदे इन्ने नाल ही खुश, इत्थे 200 दा मिलदा उहदे नाल दा। बीबियां इन्ने नाल ही खुश हो गईआं, 200 दे सूट पिछे वोट पाती। ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਇਮੋਸ਼ਨ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੋ, ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਬਣੋ, ਆਪਣੇ ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੋ। ਹਾਵੀ ਹੋਏ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਨਾ ਸਮਝਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਪਿਛਲੇ 7 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਕੱਲ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਖੇਡ ਵਰਤੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਭੱਜਦਾ ਹੈ, ਛਾਲ ਮਾਰਦਾ ਹੈ, ਰੁਮਾਲਿਆਂ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤਲਵਾਰ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਗੁੱਸਾ ਚੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਝਟਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸੋਧਾ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਸੋਚਦਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਕੀਰਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਉੱਠੇ, ਆਪਾਂ ਹੀ ਆ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ, ਸੋਚੋ ਜਰਾ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦਿਮਾਗ ਲੜਾਓ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉੱਠੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਰੁਮਾਲਿਆਂ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖਦਾ ਰੱਖਦਾ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ ਇੱਥੇ ਤੇ ਰੁਮਾਲਿਆਂ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖਦਾ ਰੱਖਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕੰਨੀ ਨੂੰ ਜੇ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਚੜ੍ਹਨਾ ਸੁਭਾਵਿਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਨੈਚੁਰਲ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਕਾਬੂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਪਿਛਲੇ 7 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵਾਪਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨੇੜੇ ਸੀ ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁਣ ਵੀ ਨੇੜੇ ਹੈ। ਕੋਟਕਪੁਰਾ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਕੁਝ ਕਾਂਡ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਰਿਆ, ਬਰਗਾੜੀ 'ਚ ਜੋ ਹੋਇਆ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨੇੜੇ ਸੀ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁਣ ਵੀ ਨੇੜੇ ਹੈ। ਤੇ ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਸਿਆਸਤ ਐਸੀ ਭੈੜੀ ਤੇ ਗੰਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਹੈ, ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਪੈਸਾ ਸਿੱਟਦੇ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ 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 ਇਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਵਰਤ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ, ਸਬੂਤ ਵੀ ਮਿਟ ਗਏ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਤੇ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ, ਟਾਸਕ ਫੋਰਸ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਫੜ ਲੈਂਦੇ, ਨਾ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਹੁੰਦੀ ਜੋ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਸੀ ਕਢਾਉਂਦੇ। ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਮਲੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਕਮਲੇ ਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰੋ, ਮੁੜ ਕੇ ਕਮਲਾ ਨਾ ਜੰਮੇ। ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਵਾਈ ਆ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਇੱਕ ਭੀੜ ਦਾ ਹੋਣਾ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਕ ਸਿਆਣੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਸਿਰਮੌਰ ਜਥੇਬੰਦੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਕਿ ਬੰਦਾ ਮਰਦਾ ਪਰ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਦਾ ਤੇ ਸਹੀ ਵੀ ਭੇਜਿਆ ਕਿੰਨੇ ਹੈ, ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਕਰਵਾ ਕੌਣ ਰਿਹਾ, ਘੱਲਦਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ, ਸਬੂਤ ਵੀ ਮਰ ਗਏ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਹੀ, ਬੰਦਾ ਖਤਮ, ਸਬੂਤ ਵੀ ਖਤਮ। ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ?
माफ करना डर के रहना पैना है अगे अगे इन्होंने पता नहीं कितने कितने केड़िया केड़िया घटनावां वापरनिया ने। मैं इतने डबल कैमरे करवाए है बंदे हर वेले रखे ने, मैं बंदियां नूं ड्यूटी लाई भी तुसीं आसे पासे ना जाओ, कोई काम होर ना करो, महाराज दे कोल ही बैठो, हर वेले ध्यान रखो। मैं रात वाली घटना वेख के सोचता सी, मैं क्या इन्नी सिक्योरिटी कितने होनी है जिथे इन्नी पब्लिक इन्ने बंदे, फिर भी छाल मार के बंदा टपदा है। सोचने वाली गल है, पर वेखना यह पएगा कि करा कौन रहा पिछे। यह सियासतां ने इहदी जड़ तक जाना बड़ा जरूरी है, और ताई जाया जाएगा जे अगला बंदा बोलेगा ना। पुलिस नूं फड़ाओ, खुद पुछो, खुद टॉर्चर करके पूछ लो भी तेनू दस घल्लिया किन्ने है, शुरुआत कौन कर रहा है, कौन है जेड़ा इदां करना चाहुंदा है। किते कोई ये ते नहीं चाह रहा, माफ करना सुन लेना मेरा, पता क्लिप फिर जाएगा ते सही सब तक, ये तुसी जरूर नोट कर लेना। कोई ये ते नहीं जेड़ा बार बार बंदे भेजना भी चाहुंदा है ते बंदियां नूं मरवाउणा भी चाहुंदा, पता भी सिखां ने मारते गाटा ते उहदा गए दा ला ही देना, पता है भी जदों जाऊगा बेअदबी करूगा गाटा ते ला ही देना। ब्रेन वॉश की कर देंदे होण, तैयार कर देंदे होण ते गाटा लेना है, ते मुड़के ए ना होवे किते सानू सिखां नू दुनिया दियां नजरां विच ए साबित करना होवे भी ए जी जराइम पेशा ने, किते सानू ए साबित करन वास्ते दुनिया दे मीडिये विच घटनावां ते नहीं इदां दियां वापर रहियां। पहला बंदा भेजो, फिर बंदे नू मारनगे, फिर असीं दुनिया दे विच साबित करांगे। वेखो जी, सिख कौम ते बड़ी निर्दयी कौम है, ये ते इदां बंदा वढ दिंदे ते बंदे दी परवाह ही नहीं करदे। किते ये सारा कुछ जाण बुझ के ते नहीं हो रहा, ये बदनाम करन दी साजिश ते नहीं, किते गर्म ख्याली कहिंदे आ उहदे ते मोर ते नहीं ला रहे, जिहड़ी जराइम पेशा कहिंदे आ उहदे उत्ते मोर ते नहीं लवा रहे, किते करा करा के कैमरियां दे सामने भी असीं भेजी चलीए बंदे वड्डी चलो, मुड़ के कह देंगे वेख्या किवें बंदे वढ़दे ने, इह किवें वढ़दे ने, माफ करना। मैं नहीं यह कह रहा सिख निर्दई, मैं कह रहा किते उह सानू जाण बुझ के निर्दई बनाउणा ते नहीं चाहुंदे। बार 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 एक भेजिया, दो भेजन, चार भेजन, मुड़के किते काला दौर ते नहीं लियाउणा चाहुंदे। मुड़के ये कह के भी सिख ते बड़े गर्म ने, किते ओ मुड़के तोपां ते नहीं चकणियां चाहुंदे, मुड़के पंजाब दी जवानी दा घाण ते नहीं करना चाहुंदे। हुण पंजाब दी जवानी पढ़ रही है, पंजाब दी जवानी कनेडा जा रही है, पंजाब दी जवानी आस्ट्रेलिया जा रही है, किते पंजाब दी जवानी उहनां नूं रड़कण ते नहीं लग पई। पूरे वर्ल्ड दे विच इह दसण वी इह ते मार दिंदे आ बंदा, वेखो बंदा मार दिंदे आ, बंदा मार दिंदे आ, इदां कह के किते सानू साडे बच्चियां दा घाण ते नहीं करना चाहुंदियां एजेंसियां, इह सरकारां दी पॉलिसी ते नहीं किते। इहदे ते गौर करनी बनदी है कि नहीं बनदी? बंदा जिउंदा होऊ दसू फिर किन्ने घल्लिया है। जदों बंदा मरदा है सारे सबूत भी नाल ही मर जांदे हन। सो मेरी गल पूरी नूं बड़े ध्यान नाल समझ लेना, यह सारा कुछ जो हो रहा है यह राजनीति है, यह सियासतां ने, गंदियां सियासतां ने। जेड़ा बंदा केसगढ़ साहब चढ़िया सी बीड़ी सीती सी जिन्ने, वह सरसे वाले दा कट्टड़ चेला सी, उहदे घरे बाबे दी पोशाक भी पई सी, जन्मदिन भी मनाउंदा सी, केक भी कटदा सी, वड्डी फोटो उहने सब तों वड्डी सरसे वाले बाबे दी लाई होई सी, ते ब्रेन वॉश की पता इहनां नूं पंप भरदा किहड़ा है, तैयार कौन करदा है, उह बंदा लभणा बड़ा जरूरी है। मैं जिवें पहला कहा भी कमले नूं ना मारो, कमले दी मां नूं मारो, मुड़ के कमला ना जम्मे। इहो जिहियां घटनावां दी जड़ तक जाना बड़ा जरूरी है, बड़ा जरूरी है। ते बाकी जदों गुस्सा चढ़िया हुंदा है, इह ते माफ करना उत्थे दी गल नहीं,
मैं इत्थे बैठा गुरु ग्रंथ साहब ते गल वड्डी है, इत्थे कोई बंदा उठे ते तलवार मेरे कन्नी नू कर लवे मेरे आलिया घट करनगे, बंदा उठ के मेरी पग नू ऐ हाथ पाउण दी कोशिश करे ते आ जेडे मेरे नाल फिरदे ऐ जां संगत आले बंदे उहदे नाल घट करनगे, उहनू ते कुट कुट के मार देणगे वी तूं हाथ किवें पाया। हुंदा इदां कि नहीं हुंदा? भीड़ दे विच ते कम ही इदां दा हुंदा है। पर जिथे सियाणी जथेबंदी होवे उथे उहनू अपने कंट्रोल च रख के उस बंदे नू इंटरोगेट करो, उस बंदे नू जिन्ना हो सकदा टॉर्चर कर लो, उहदे तों कहाओ भी तू दस है कौन, तेनू घल्लिया किन्ने है, तेनू भेजिया किन्ने है। बेअदबी दा असल दोषी आवे सामने सियासतदाना दा बेड़ा बैठा है, यह बेअदबी ते राजनीति दीआं रोटियां सेक रहे है। विगड़े सियासतदाना ने हुण तक बेअदबी दे मसलियां ते राजनीति कीती है, पहलियां सरकारां विच पहलां बेअदबियां होईयां उहदा इनसाफ नहीं मिलिया, उह सरकारां ते अज उंगल खड़ी है। अज दीआं सरकारां दे विच अज बेअदबी होवे मुड़ के इहनां ते वी उंगल खड़ी हो जावे, यह सारा कुछ सियासत कर रही है, राजनीति द्वारा प्रेरित है सारा कुछ। ता करके माड़ा मोटा अपना दिमाग चलाओ, अपने जज्बाती हो के वोटां पाउण तुर पैंदे आ, जज्बाती ना होवो, बोतलां पिछे ना विकिया करो, इन्हां राजनीतिकां दीआं चालां नूं समझो। ये बंदे किदां दीआं सोचां पलैनां पलैन बना लैंदे आ आपां सोच भी नहीं सकदे भाई। अराजकता फैलाउण वास्ते बहुत कुछ सियासी पार्टियां करदियां ने, आपां ते सोच भी नहीं सकते किथे किथे दंगे भड़काए जांदे ऐ, धर्मां दे नां ते जातां दे नां ते लोकां नूं वड्डिया टुकिया मारिया जांदा ऐ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਰਵਾਹ ਕਰਦੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀ ਚੀਜ਼ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਭਲਾ ਬੋਲੋ? ਕੁਰਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਕੁਰਸੀ, ਸੱਤਾ। ਸਾਡਾ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਹੋ ਜਾਏ ਬਸ ਇੰਨਾ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੋਰ ਇਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦਿਮਾਗੀ ਬਣਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ।